बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची नुआ अपडेट नुआ सूचना बात्या नेब महाबात्यार रूप माड़ी आसुची बात्या सित्रांग आईएमडी ताजा सूचना राज्य भीषण वर्षा पवन वेग 220 रु 250 किलोमीटर 15 रु 20 फुट उच्चर उठिब जुआर हेले केउठी करिवो लैंडफॉल सतर्क सूचना नरसिमा क्रिएशन काली बढ़िब वर्षार परिमाण 26 तारीख जाए सावधान। हेलो फ्रेंड्स मु सकते आपन देखुचंती आज ताजा खबर तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपन माने जानि परिबे तेबे आपन माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्वरु ए वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे अंडमान सागर सुष्ट घूर्णिबलय परवर्ती समय बंगोपसागर बात्या रूप नेले यार ना रहिबो सित्रांग एथर थाईलैंड एही बात्यार नामकरण करिछि। तेबे आसंता 24 तारिख सुधा बंगोपसागर यह संभाव्य बात्यार रूप नेबा अनुमान करिछि आईएमडी। चलित वर्ष मौसुमी अपसारण परवर्ती एवं यह प्रथम बात्या हेबो 2018 पर अक्टोबर मासरे मध्य प्रथम थर बात्या हेबाकु जाउछि। सेहि भली बंगोपसागर चलित वर्षर यह द्वितीय सामुद्रिक झड़ या पूर्व गत मे मासरे बात्या आसानी सांघातिक होइथिला। तेबे बहु पूर्वरु कनाडार सास्काचेवान यूनिवर्सिटीर पाणीपाग और जलवायु उपरे रिसर्च करुवा जड़े पीएचडी गवेषक सूचना देइथिले जे अक्टोबर 17 तारिख रे एक डिप्रेशन सृष्टि संभावना रहिथिला जहाँ क्रमशः घनीभूत होई अक्टोबर 18 तारिख सुधा साइक्लोनिक स्टॉर्म रे परिणत होई पारे। तेबे गतकाली से एही सूचना देइथिले जदि यह बात्यारे परिणत हुए ताहले यार ना सित्रांग रखा जाई पारे बोली से कहिथिले। द बिजनेस स्टैंडर्ड रे प्रकाश पाइथिबा रिपोर्ट अनुसार किछि दिन पूर्वे संभाव्य बात्या को नहीं पूर्वानुमान करा जाइथिला। एही समय जना पड़िथिला जे बांग्लादेश और पश्चिमबंगर सुंदरबन रे यह लैंडफॉल करि पारे। तेबे रविवार दिन होइथिबा पूर्वानुमान अनुसार यह आंध्र प्रदेश उपकूल रे लैंडफॉल करि पारे। संप्रत पीएचडी गवेषक द बिजनेस स्टैंडर्ड को सूचना देई कहिथिले जे आंध्र प्रदेश रु बांग्लादेश मध्यरे किबा पश्चिमबंगर सुंदरबन उपकूलर कौनसी स्थान रे एही शक्तिशाली बात्या लैंडफॉल करि पारे। तेबे जीएफएस रो आकलन अनुसार एही बात्या क्रमशः शक्तिशाली होई महाबात्या जहाँकि सुपर साइक्लोन रे परिणत होई पारे। एही समय पवन वेग घंटाप्रति 220 किलोमीटर रु 250 किलोमीटर होई पारे। उपकूल अंचल रे बड़ जुआर आसी पारे। उपकूलवर्ती अंचल रे जोठारे संभाव्य बात्या सृष्टि हेबो सेठारे समुद्र रे 15 रु 20 फुट उच्चर जुआर आसी पारे। एथिसहित पुरी बालेश्वर भद्रक एवं जाजपुर को सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। तेबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगो को बात्या को नहीं अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।